बेटा हिलाना नहीं है, पी नहीं पाएंगे। डॉक्टर वाहिद, एनिमल डॉक्टर। हमने एक बेबी बर्ड रेस्क्यू किया है। वो पीता जाता है उसको। देख सकते हैं आप लोग किस तरह से और ये मास्किंग वाला मशीन वो सॉरी ये सारे दिन के निकाल रही हो तुम ये? अच्छा ये झाड़ू फंसा लेके यहाँ खड़े होने अब अपनी झाड़ू की जरूरत बंद हो गया। नहीं देखो ना थोड़ा लटकने दे, आने दे नीचे की। हाँ थोड़ा सा लटके का भी तो क्या हुआ। बस बस हाँ सही है। अब एक तरफ से आपने बांधा हुआ, दूसरी तरफ से बांध। और एक थोड़ी मुट्ठी ना बाजरा डाल देना, डाल दे। अच्छा डाल दे। अब ये ऊपर से खुद ही दिखा रही है। और ये मिशन रेस्क्यू मिशन नो डर्ट जबरदस्त सही हो गया। सही हो इनका गया। पॉज करके दो या ऊपर से ऐसे करके दिखा देंगे तो तब क्यों कर दे, तो ये है तो झाड़ू उठाओ। अब झाड़ू उठाओ बेटा, झाड़ू उठाओ। चलो भाई रेस्क्यू हो गया। अब उसके बाद सेल्फी ले ले जिंदगी से अपनी बुआ कर हमारे लिए पूरे करके देखो। हम आगे बढ़ेंगे।